असलकुम दोस्तों क्या हाल है सुकून अमन है खैर रहता है उम्मीद करता हूँ अल्लाह ताला के फजल से ठीक होंगे दोस्तों बस बहुत ही देर हो गई है वीडियो डालने में तो कुछ मसरूफियत थी तो मैं आज वीडियो डाल रहा हूँ आज पारे के ऊपर बात करते हैं पारा के मलना लर्ज़ा के ऊपर बात करते हैं अक्सरी होगा जो आप लर्ज़ा पारे की तलाश में हैं वो इससे काम ले सकते हैं चलते हैं नुख् की तरफ अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और लाइक कर दें और कमेंट करें अच्छे अच्छे कमेंट करें जो बातचीत पूछनी हो तो नीचे व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है तो बातचीत कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर दिया हुआ है तो चलते हैं नुस्खे की तरफ एक पाओ सफ़ेद पटकड़ी ले लें सफ़ेद ले लें ले भी ठीक है सुर्ख ले लें भी ठीक है और एक पाओ अंडों के छिलके ले लें बैदम मुरख के छिलके ले लें निसले उबार कर लें नमक या किसी और चीज़ से कि इसकी छली मली अंदर से निकल जाए इसे ब्रूंड कर लें पीस लें फिटकरी को अलग पीसें इसे अंडों के छिलकों को अलग पीसें कपड़ छान करके यकजान करें उसके बाद आबे लीम का कतरा कतरा डाल कर इसे खरल करते जाएं, पाँच से छः किलो देसी लीमू का रस के साथ इसे खरल करें फिर इसके बाद छोटे छोटे गोलियां बना लें पताल जंतर से तेल निकाल लें ये सुर्ख़ कलर का तेल होगा अगर आप इसमें पारा पकाएंगे, आपका कैमल नार पारा निकलेगा अगर इसको आगे ले जाना आए तो अभी ये आगे बात सुने मुश्दर का तेल मैंने ऊपर दिया हुआ है फोले इसका वज़न कर ले तेल का अगर ये बीस तोले तेल है या दस तोले तेल ये है इसमें ऐसे समझो कि पाँच छटांग सॉरी एक छटांग पाँच तोले पाँच तोले एक छटांग नुशादर का तेल इसमें डालकर हिला दें मिक्स कर लें अभी एक नीला बनाना होगा आप लोगों को वो एक तोला नीला भी आहिस्ता आहिस्ता इसमें रेड अंदर रख लें आग पर उसे भी इसके अंदर तरह कर दें अभी मज़बूत शीशी में इसे बंद करें गले मत करें और किसी कचरे के ढेर में से दफन कर दें गर्मी तो गुज़र चुकी है ये गर्मियों का नुख्खा है मई जून जुलाई का तीन महीने का नुख्सा है दो से ढाई महीने ढेरी में दफन कर दें उसके बाद निकालेंगे बिल्कुल सुर्ख कलर का तेल होगा और धुआँ भी नहीं देगा कैम और दहम तेल होगा ना कम होगा ना घटेगा इसमें तो मैंने पारा ही पकाया था तो आगे इससे और काम मैं नहीं ले सका और जो अब आप इससे आगे काम लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं बेहतरीन और लाजवाब नुख़ा है इसमें पारे की कोई मेदार नहीं है पारा जितना चाहें पका सकते हैं अगर डायरेक्ट इसमें पारा पकाना है तो एक घंटे से ज़्यादा आप नहीं पकाएं, एक घंटा ही काफ़ी होता है अगर इसे अक्सर कर लिया जाए तो फिर तो ये बहुत से काम करता है तो आज था ये आप लोगों के लिए नुस्ख़ा चलते हैं एक नए नुखे के साथ हाजिर होंगे तब के लिए इजाज़त वालेकुम